السلام علیکم ناظرین، پروگرام روزنامچہ میں آپ کا میزبان دوست ڈاکٹر نذیر دورانی آپ کی خدمت میں سلام عرض کرتا ہے، اس امید کے ساتھ کہ آپ اپنی فیملی کے ساتھ اور اپنے بچوں کے ساتھ زندگی کو انجوائے کر رہے ہوں گے۔ ناظرین، آپ یہ دیکھ رہے ہوں گے کہ میرے بیک سائڈ پہ پہاڑ ہے اور اس وقت آپ کو یہ محسوس ہو رہا ہوگا شاید ہم مری یا کشمیر کے کسی علاقے میں ہیں، لیکن نہیں، یہ مری یا کشمیر کا کوئی علاقہ نہیں ہے، یہ کوئٹہ کا علاقہ ہے، پشتون درہ اس کو کہتے ہیں۔ یہاں کے لوگوں کے زیادہ اظہار پہ ہم یہاں پہ پہنچے ہیں۔ یہاں پہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے پانی کا۔ پانی جو ہے وہ انسان کی بیسک نیڈ ہے، اور پانی جو نہ ہو تو میرے خیال سے زندگی ادھوری ہے۔ تو ہم یہاں پہ اس وقت آئے ہیں ان کے زیادہ اصرار پہ، یہ لوگ بار بار ہمیں فون کرتے رہے ہیں اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ کوئٹہ شہر میں ہمارے پاس پانی کا بہت بڑا ایشو ہے، ہمارے ساتھ بہت بڑا مسئلہ ہے پانی کا۔ تو ہم نے اپنا وقت نکال کے، جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ روز ٹیلی ویژن کا یہ ایم ہے کہ ہر کسی، ہر اس عوام، ہر پاکستانی، ہر اس بندے کے لیے جو ہے روز ٹیلی ویژن اپنا کردار ادا کرتی ہے پازیٹیو وے میں کہ عوام کے مسئلے حل کیے جائیں۔ تو ہم آج یہاں پہ آئے ہیں، ہم یہ دکھانا چاہتے ہیں آپ کو کہ پانی کا کتنا بڑا ایشو ہے ہمارے کوئٹہ شہر میں، اور اسپیشلی جو ہے یہ پشتون درہ جو علاقہ ہے، اس علاقے میں بھی بڑا ایشو ہے پانی کا۔ تو یہ اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں کہ پہاڑ پہ گھر موجود ہیں، یہ بیسکلی غریب لوگ ہیں، یہاں کے لوگ جو ہیں مزدور ہیں، محنت کش ہیں، اور زیادہ تر مزدوری سے اپنے بچوں کا پیٹ پالتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کے اوپر ایک اور بھی جو ہے وہ بہت بڑا بم گرایا جاتا ہے، کیونکہ واسا کا پانی یہاں پہ نہیں آتا، جو نل میں پانی آتا ہے وہ نل والا پانی یہاں پہ نہیں آتا، یہ مجبوراً پھر ٹینکر منگواتے ہیں، اور ٹینکر والوں کو بڑی محنت جاری کر کے اگر وہ پھر بھی آتے ہیں کوئی دو سے تین دن بعد آ کے جو ہے ان کو پانی دیتے ہیں، تو وہ بھی ان کے اوپر احسان کر کے آتے ہیں۔ حالانکہ 900-1000 روپے کا ایک ٹینکر بکتا ہے۔ اور ہم آپ کو یہ بھی بتاتے چلے کہ ہمارے جو کوئٹہ شہر میں سب سے زیادہ پانی ہے وہ ہے بھی اسی ایریے میں، اور یہاں پہ پرائیویٹ بور بہت زیادہ ہے۔ پرائیویٹ بور ہونے کے ساتھ ساتھ یہاں پہ جو ہے وہ گورنمنٹ کی طرف سے بھی بور لگائے گئے ہیں، لیکن وہ فعال نہیں ہیں، وہ کام نہیں کر رہے ہیں۔ تو ہم آپ کو آج یہ علاقہ دکھاتے ہیں، اس علاقے کے لوگ دکھاتے ہیں، یہاں کی غریب عوام ہم آپ کو دکھاتے ہیں، اور یہاں پہ پسے ہوئے جو لوگ ہیں وہ آپ کو دکھاتے ہیں، اور میں آپ کو ذرا نیچے کی طرف بھی لے کے چلتا ہوں، نیچے بھی آپ کو دکھاتا ہوں کہ یہ ہم اس ٹائم جو ہے بہت بلندی پہ ہیں، اور یہ ابھی ہم نیچے کی طرف جا رہے ہیں، اور آپ کو میں دکھاتا چلوں کہ یہ علاقہ جو ہے یہ سلیکٹڈ جو یہاں کے ایم پی اے ہے وہ بھی پاکستان تحریک انصاف سے ان کا تعلق ہے، اور ڈپٹی اسپیکر قاسم خان سوری صاحب جو ہے وہ بھی اسی علاقے کے ہیں۔ اس سے پہلے یہاں پہ پشتونخوا ملی عوامی پارٹی کی گورنمنٹ تھی، انہوں نے یہاں پہ بور وغیرہ سب کچھ لگائے تھے، لیکن ابھی وہ بور فعال نہیں ہیں۔ ابھی جو گورنمنٹ جن کی ہے تو انہوں نے یہاں پہ ووٹ لیے ہیں، یہاں سے الیکٹ ہوئے ہیں، اور یہاں سے بہت زیادہ ووٹ ان کو ملے ہیں، اور وہ یہیں سے جو ہے وہ کامیاب ہو کر گئے ہیں، چاہے وہ ایم پی اے کی سیٹ پہ، منسٹر کی سیٹ پہ بیٹھے ہوئے ہیں، یا جو ہے وہ ڈپٹی اسپیکر کی سیٹ پہ بیٹھے ہوئے ہیں، تو یہ اسی علاقے سے جیت کے گئے ہیں۔ تو یہ ہم آپ کو دکھاتے چلیں کہ یہ غریب لوگ ہیں، یہاں کے غریب عوام ہیں، یہ پہاڑوں پہ رہتے ہیں، یہ سخت لوگ ہیں، اور یہ لوگ بڑی مشکل سے یہاں پہ گزارا کر رہے ہیں۔ تو ہم آپ کو یہاں کی عوام کے مسئلے بھی دکھاتے ہیں، ان سے ہم بات چیت بھی کرتے ہیں، اور آپ کو ہم دکھاتے ہیں کہ پانی ان کا کیوں نہیں آ رہا، اور ان کے ساتھ کیا واسا والے زیادتی کر رہے ہیں، یا جو ہے واسا والوں کا کوئی ٹینکر مافیا کے ساتھ جو ہے کوئی لائن بنا ہوا ہے۔ اور یہ بھی ہم آپ کو دکھاتے چلے کہ ٹینکر والے جو ٹینکر چلاتے ہیں اس میں بہت سے ایسے بھی لوگ ہیں جن کے پاس لائسنس نہیں ہے، شناختی کارڈ نہیں ہے، اور گاڑی کے کاغذ بھی ان کے پاس نہیں ہوتے ہیں۔ اور یہ بھی ہم آپ کو بتائیں کہ چھوٹے چھوٹے بچے، ہمیں ایک ویڈیو بھی موصول ہوئی ہے، ویڈیو بھی ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ چھوٹے چھوٹے بچے جن کی ایج 12 سے 14 سال ہے وہ بھی ٹینکر چلا رہے ہیں، اور وہ اس چیز کی رسپانسبلٹی بھی لیتے ہیں۔ وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ اگر کوئی ٹینکر کے نیچے کوئی بچہ اللہ نہ کرے یا کوئی مس ہیپ ہو گیا تو اس کا ذمہ دار میں خود ہوں، اور بڑا دیدہ دلیری سے وہ بچے کی ویڈیو ہم آپ کو دکھاتے ہیں، آپ دیکھیں کہ وہ بچہ کیا کہتا ہے، اور بڑی دیدہ دلیری سے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ میرا ایشو ہے، آپ کا مسئلہ نہیں ہے۔ تو یہ ہم آپ کو دکھاتے ہیں، سب سے پہلے آپ ایک ویڈیو دیکھیں۔ دیکھیں خود ابھی 12-14 سال کا بچہ یہ ٹینکر چلا رہا ہے، یہ دیکھیں، یہ دیکھیں سر، یہ کچھ نہیں تر لائیں دیکھیں بیا دا وګور دا دا استرالۍ جوړ افشین کې له انده افشین کې ګرځي ته ټریکټر چلوي سي هغه دی روان دی اوسم۔ جی ناظرین، آپ نے ویڈیو کلپ دیکھا، اس میں وہ بچہ جو ہے وہ بڑی دیدہ دلیری سے بول رہا ہے کہ میں
اس مرتبہ آیا ہوں، بعد میں نہیں آؤں گا، مطلب آپ کو کیا ایشو ہے؟ مطلب میں جو ہے چلا رہا ہوں تو آپ یہ کیمرہ بند کر دیں، یہ موبائل آف کر دیں۔ تو یہ آپ نے دیکھا، اسی طرح ہم آپ کو اور بھی دکھاتے ہیں۔ ابھی یہاں پہ پانی کا ایشو جو چل رہا ہے وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں، لوگوں سے بھی بات چیت کرتے ہیں کہ وہ کیا کہتے ہیں۔ چلیں ہم آپ کو لے کے چلتے ہیں اور یہاں کا علاقہ آپ کو دکھاتے ہیں اور پانی کا جو ایشو چل رہا ہے وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں۔ چلیں جی ناظرین، اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں پشتون آباد کے علاقے میں، اور یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ بچے جو ہے پہلے سے کھڑے ہیں اور یہ لائن میں کھڑے ہیں۔ یہاں سے جو ہے یہ جو پرائیویٹ بور لگا ہوا ہے، اس پرائیویٹ بور سے یہ پانی لے کے جاتے ہیں اور یہ لائن میں کھڑے ہیں۔ اس کے بعد اور بھی بچے آئیں گے، اور بھی لائنیں لگیں گی، اور اسی طرح سے یہ لائنیں لگتی جائیں گی۔ پانی جو ہے میں نے آپ کو بتایا کہ زندگی ہے، اور اس ٹائم جو ہے یہ بچے یہاں پہ کھڑے ہیں، یہ اپنے باری کا انتظار کر رہے ہیں۔ ان سے ہم پوچھتے ہیں، السلام علیکم بیٹا۔ وعلیکم السلام۔ بیٹا کیا نام ہے آپ؟ محمد سرور۔ محمد سرور، یہ بتائیں کہ آپ کا پانی نہیں آ رہا گھر میں؟ جی نہیں آ رہا۔ کیوں، کیا وجہ؟ پتہ نہیں، ادھر پانی پیاسا سے ملتا ہے۔ پیسوں سے ملتا ہے پانی؟ جی۔ کتنے پیسے دیتے ہیں آپ یہ بھرنے کے لیے بھی پانی؟ نہیں، یہ فری کا ہوتا ہے۔ اچھا، پانی کتنے کا؟ مطلب آپ کو ایک ٹینک اگر آپ کے گھر آتا ہے تو کتنے پیسے لیتے ہیں؟ وہ پتہ نہیں، 700 کا ہوتا ہے۔ 700 کا ہوتا ہے؟ تو آپ ابھی یہاں پہ پانی بھرنے آئے ہیں، یہ مجھے بتائیں کہ یہ پانی کا ڈیلی اسی طرح سے حال ہوتا ہے؟ نہیں، روزانہ اسی طرح سے بھرتے ہیں آپ؟ نہیں، کبھی تھوڑی ہوتی ہے، کبھی زیادہ رش ہوتا ہے، اور ویسے ایسے ہی بھرتے ہیں، اس طرح سے ہی بھرتے ہیں۔ نہیں، آپ فری میں تو بھرتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ جی مجھے یہ بتائیں، آپ ڈیلی اپنے گھر کے لیے یہاں سے پانی بھر کے لے جاتے ہیں؟ جی روزانہ۔ جی کیوں، آپ کا نلکا نہیں ہے؟ آپ کے گھر میں نلکا نہیں لگا؟ نہیں، نلکا نہیں لگا۔ نلکا بالکل لگا نہیں ہے یا اس میں پانی نہیں آتا؟ بالکل لگا نہیں۔ لگا نہیں ہے، تو یہ باقی بچے جو ہیں یہ بھی اسی طرح سے؟ ان کا نہیں پتا، مجھے تو اپنے گھر کا پتا ہے۔ نلکا نہیں لگا، وہ ویسے ٹانگ لے کے آتے ہیں، جب پانی ختم ہوتا ہے تو یہاں سے بھر کے لے کے جاتے ہیں۔ تو زیادہ تکلیف نہیں ہوتی بیٹا ڈیلی آپ لے کے جاتے ہیں پانی؟ نہیں، میں تو اتنا زیادہ نہیں لے کے جاتا، یہ دو پیرے لے کے جاتا ہوں، یہ چار گیلن پینے کا پانی لے کے جاتا ہوں۔ جی ویسے زیادہ نہیں لے کے جاتا میں۔ اچھا اچھا اچھا، تو یہاں پہ ناظرین ہمارے ساتھ اور بھی بچے ہیں، ان سے ہم پوچھتے ہیں، السلام علیکم بیٹا۔ بیٹا کیا حال ہے؟ بیٹا کیا حال ہے؟ یہ بچہ بول نہیں سکتا، چھوٹا ہے یا گھبرا گیا ہے؟ یہ بھی ایک بچہ ہے، ان سے پوچھتے ہیں، السلام علیکم۔ یہ بھی گھبرایا ہوا ہے، یہ بچہ بھی نہیں بول سکتا۔ آجا بھائی، آپ کا کون، آپ کی بھی یہاں پہ جو ہے وہ ریڈی کھڑی ہے، کیسے ہو آپ؟ آپ ٹھیک ہو؟ السلام علیکم۔ طبیعت اچھا ہے؟ یہ بتائیں یار، یہ پانی کا کیا مسئلہ ہے یہاں پہ؟ یہاں پر پر نہیں، پانی نہیں آتا ہے، وہ نلکا نہیں آتا ہے، یہ بچے دیکھ رہے سب اپنا گھر کے لیے پینے کا پانی لے۔ تو کیوں واسا والے پانی نہیں دیتے آپ کو؟ نہیں، بول رہا بل جمع کرواؤ، کیا ہے بل بھی جمع کروا، پھر بھی نلکا نہیں آ رہا۔ وجہ کیا ہے، کیوں پانی نہیں ہے؟ وہ کیا بولتے ہیں، یہ پرائیویٹ بور میں پانی کیسے آتا ہے؟ جب واسا کا پانی نہیں آتا ہے، پرائیویٹ میں پانی آتا ہے؟ نا ادھر آتا ہے، وہ واسا کا کیوں نہیں آتا؟ یہ دیکھو یہ کتنا ٹنکی، تم ادھر دیکھو یہ کتنا ٹنکی آ رہا ہے، بھر کر آ رہا ہے، لیکن ہمارا گھروں میں نہیں آ رہا ہے۔ یہ کیوں جو بول رہا ہے، وہ بولتا ہے تم بل جمع کراؤ، جو ہم بل جمع کر رہا ہے، لیکن وہ پھر بھی نہیں آ رہا۔ چلیں ادھر ایک اور حاجی صاحب کھڑے ہیں، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے بھائی؟ شکر ہے اللہ کے فضل و کرم۔ کیا مطلب یہ پانی کیوں یہاں پہ آپ لوگ یہ جو ہے یہ لے کے بیٹھے ہوئے ہیں؟ یہ پانی اس وجہ سے ہم لے جا رہے ہیں، جب گھر میں کمی ہو جائے پانی کا نا، تو یہ اچھا سہولت ہے ہم لوگوں کے لیے، ایک دو ڈبا لے جاوے بس۔ نہیں تو آپ کے گھر میں نلکا نہیں لگا؟ لگا نا، اس میں پانی نہیں آتا؟ آتا ہے چار دن میں، پانچ دن میں ایک دفعہ آتا ہے، دو دن میں ایسا آتا ہے۔ کیوں تو کیوں مطلب اتنا، آپ لوگ بل بھی جمع کراتے ہیں، آپ لوگ جو ہے پیسے بھی دیتے ہیں، آپ کے گھر میں نل بھی لگا ہوا ہے، واسا والے جو ہے
वो इस चीज़ के ज़िम्मेदार हैं कि वो आपको पानी दें, स्टेट इस चीज़ की ज़िम्मेदार है। आपने यहाँ से एक बंदे को इलेक्ट करके उसको वोट दे के आपने मुंतखब भी किया, आपका मुंतखब नुमाइंदा भी यहाँ से है, तो फिर क्यों नहीं पानी आ रहा? मतलब आप क्यों इस जो है जंजाल में फंसे हुए? इस जंजाल में हम लोग इस वजह से फंसा हुआ है कि बर्मे वाले से डिप्टी पे, जो सरकारी बर्मे इधर लोग आते नहीं है डिप्टी पर, और जितने जो प्राइवेट है सारा बेचते हैं, मुफ्त देता नहीं। हम लोग मजबूर है, हम लाएगा पैसों से। जब एक टैंकी है, एक टैंकर हम मंगाएगा 700-800 रुपये से हम लोग, तो गुजारा पानी से नहीं होता है। घर में जो वजू है, नमाज है, जब पीना सब इसी से होता है, तो पानी नहीं होता, हम लोग कहाँ जावे भाई? नहीं तो आप अपने वो जो आप लोगों ने सिलेक्ट किया हुआ इलेक्शन में आपने किसी को वोट दिया, उस बंदे से आप क्यों नहीं पूछते हैं कि हमारा पानी क्यों नहीं आ रहा? वोट लेने के लिए तो वो ऐसे जल्दी आपके पीछे भागते हैं। मेरे ख्याल से आपके इलाके का जो MP है वो मुबीन खिलजी है, हम लोग PTI का है, PTI का मुबीन खिलजी सुप है हम लोगों का, हम लोग मुस्लिम लीग नून का। लाला यूसुफ जो है वो तो इलेक्शन में सिलेक्ट नहीं हुए भाई, यहाँ से जो इलेक्शन जीते हैं वो मुबीन खिलजी हैं। आपके इस इलाके के पश्चिमाबाद के इलाके के MPA जो है वो मुबीन खिलजी है PK, तो उनका भाई जो है इस इलाके का मुबीन खिलजी को हम लोगों ने कितने दफ़ा बताया, उनके घर पे हम लोग गया है, कितने रैलियाँ उनके घर के सामने है, इसी मल्ले के पहाड़ी का जो मल्ले लड़के सारे गया है कि भाई आप ऐसा करें, गवर्नमेंट से हमारे को आधा घंटा पानी दिला दे तो बहुत ज़्यादा आपका बहुत मेहरबानी होगा। वो बोलते हैं हम लोगों को ऊपर से ऑर्डर है 10 मिनट, वो वॉलमैन है 10 मिनट छोड़ देते हैं, बस बोलते हैं बस अभी आपका पूरा हो गया पानी। मैं आपसे बात करता हूँ नाज़रीन, इस वक्त एक टैंकर वाला आ रहा है, उससे मैं पूछता हूँ कि वो इस हवाले से क्या कहते हैं। और वो जो है, अस्सलाम वालेकुम भाई, क्या हाल है आपके? ओ भाई ख्याल करेंगे हाँ जी। कैसे हैं आप ठीक है? तबीयत अच्छी। मुझे ये बताएं कि कहाँ से आ रहे हैं? ऊपर टूवेल है, उधर टूवेल से। टूवेल से आ रहे हैं। अच्छा पानी कितने का आप एक टैंकर पानी कितने का देते हैं लोग? हम लोग तो 800-750-1000-900। मुझे ये बता होता है। अच्छा मुझे ये बताएं कि ये जो लोग हैं, कुछ लोग जो है वो ये प्राइवेट बोर में पानी आता है और गवर्नमेंट के बोर में पानी नहीं आता, इसकी क्या वजह? वालमैन वगैरह आप लोगों के साथ मिले हैं क्या? नहीं, हम लोगों के साथ वालमैन नहीं मिले। तो फिर तंग आ जाते हैं, जो गिदरी माले वाले ट्यूबवेल खराब हो जाता है, हम लोग तंग आ जाते हैं। वजह क्या? पैसे, आप तो पैसे कमा रहे हैं। नहीं पैसे कमा रहे तो नहीं पूरा हो सकता है। अच्छा लोग तंग करते हैं आपको भी? जी हम लोग तंग करते हैं, तो रास्ते में नहीं गुजर सकते हो, जिसके पास जो पानी ले जाता है उसी के लिए तो छोड़ भी नहीं रहे। अच्छा एक चीज़ और है, दिन के टाइम जो है वो ट्रैक्टर टैंकर और बड़ी गाड़ियाँ जो है वो सड़कों पर बनाए, तो आपको कोई नहीं रोकता? नहीं। वजह? रोकते हैं, सार्जेंट तो रोकते हैं, वो तो ऐसे आसपास गलियों में तो नहीं रोकते हैं। नहीं सड़क पे भी मैंने आपको देखा है, बाजार में भी आप निकलते हैं, क्यों नहीं रोकते? वो कवारी रोड की तरफ से हम लोग जाते हैं तो ये मखांगी रोड की तरफ नहीं जुड़ते हैं। सच बताएं कितने पैसे देते हैं आपको? इस टाइम अल्लाह हमें देख रहे हैं, अगर आपको कोई रोकता है सच बताएं क्या ट्रैफिक वाले पैसे लेते हैं आपसे? हाँ खुद लेते हैं। कितने लेते? हफ्ते के 200 रुपये। हर हफ्ते के 200 रुपये आपसे? इतवार के देते हैं। 200 रुपये ले? जी 200 रुपये। मतलब कौन से आपका एरिया एक मखसूस है वहाँ से आपसे 200 रुपये ले? वो गोलमंडी चौक से, हम लोगों का एरिया सीधा गोलमंडी चौक की तरफ जाते हो। अच्छा आपके पास लाइसेंस है? जी। दिखाएं। हम लोगों के पास तो लाइसेंस सब कुछ है, एक कार्ड बनाया हुआ था हम लोगों को दिया हुआ था, बस ये हम लोगों का सब कुछ है। ये क्या है, ये किसने बना के दिया? ये हम लोगों का तो सदर है, जो टैंकर वालों के साथ। ये टैंकर का सदर है? आपके पास लाइसेंस है? लाइसेंस जी नहीं है। लाइसेंस कहाँ है? लाइसेंस दिखाएं। लाइसेंस आप दिखाएं मुझे। नहीं ये तो ये टैंकर के साथ जी हम लोगों के बस ये। अच्छा नाजरीन ये देखें, ये मेरे भाई हैं, ये कह रहे हैं कि हमारा लाइसेंस ये है, हमारा सारा कुछ ये है, इस पे हमें जो है वासा वाले भी छोड़ देते हैं, हमें जो है ट्रैफिक वाले भी छोड़ देते हैं, हमारे यूनियन एसोसिएशन का अपना कार्ड बना हुआ है, और कोई भी होता है मतलब आपको छोड़ देता है, पुलिस वाले भी छोड़ देते हैं 200 रुपये लेके। 200 रुपये आप देख ले रहे तो हम लोगों के तो। अच्छा मेरे भाई यहाँ पे जो है, चले बहुत बहुत शुक्रिया मेरे भाई। एक और टैंकर वाला है, उस टैंकर वाले से हम अहवाल करते हैं, वो टैंकर वाला क्या कहता है, और हम आपको दिखाते चले कि यहाँ पे पानी का भी बहुत बड़ा इशू आपको दिखाया हमने,
कि बच्चे लाइन से खड़े हैं और पानी नहीं मिल रहा, लेकिन प्राइवेट लैंड में जो है पानी मिल रहा है। अस्सलाम वालेकुम, ये ट्रैक्टर आपका है? जी सर। ये टैंकर आपका है? जी सर। अच्छा, आप आए आए आए, आप अपनी जगह पे बैठे, मैं आपके साथ वहाँ पे तसल्ली से बात करता हूँ। 1000, 1200, 1500, ज्यादा से ज्यादा 16-17। अच्छा, मतलब आप समझ लें कि 2000 आप दिन के कमाते हैं? जी सर। ट्रैफिक वालों को कितने पैसे देते हैं आप? सर मंथली तो रोज हफ्तावार लेता है, 200 लेता है। हर हफ्ते 200 रुपए आपसे मांग? हर हफ्ता देता है, जब नहीं देता है तो कागज देता है, चालान देता है, गाड़ी बंद करवाता है, तो ये मसला है। आप ये बताएं, आपके पास लाइसेंस है? जी नहीं है, किसी के साथ भी नहीं है। किसी के साथ? किसी टैंकर वाले के साथ भी लाइसेंस है? किसी किसी का होता है, जो उसके साथ शनाख्त कार्ड होता है वो बनवाता है। आपके पास शनाख्त कार्ड है? जी नहीं। शनाख्त कार्ड भी नहीं है? नहीं, हम लोग तो माजिर हैं, हम लोग आवाम की खिदमत करता है, क्या करें। आप माजिर हैं, आवाम की खिदमत कर रहे हैं, ना शनाख्त कार्ड है ना आपके पास जो है लाइसेंस है, तो आप शहर में कैसे गाड़ी चलाते हैं? यार पैसों से चलाता है, सरकार को पैसा देता है, बस छोड़ता है, क्या करें। अच्छा, मतलब आपके ट्रैक्टर को टायर जो है वो पैसों के लगे हुए हैं? जी। आपके टैंकर को टायर पैसों के लगे हुए हैं? जी, पैसे से चलाता है, पैसे देता है, पैसे पे छोड़ता है, पैसा नहीं देता है बंद करवाता है, फिर बोलता है कि ले जा जा, रिस्क का रिकॉर्ड निकालो, प्लाना करो, वो करो। जब हम लोग इसका पीछे जाता है, पता नहीं है वो कश्मीर में होता है, कहाँ पे इसका दफ्तर होता है कि इसका रिकॉर्ड निकालना है। अच्छा, ये तो एक माशाल्लाह ये मजे की बात हो गई कि आपके पास लाइसेंस भी नहीं है, शिनाख्ती कार्ड भी नहीं है। तो पाकिस्तान जो है एक वाहिद मुल्क है जहाँ पे लोग जो है वो हर तरीके के लोगों को, मुसलमानों को जो है आज़ादी हासिल है, तो आप क्या इस आज़ादी से खुश है? जी बिल्कुल खुश है सर, हम लोग तो माजिर है, अपना साथ माजिर कार्ड पड़ा हुआ है सर, और ताल्लुक नहीं हम लोगों से तो माजिर पे। तो माजिर अगर कहीं और किसी भी दुनिया के किसी भी कोने में चले जाए तो उसको तो गाड़ी चलाने को जो है वो नहीं छोड़ते हैं ना, उनको माजिर कैंप से बाहर निकलने के लिए, कारोबार छोड़ने के लिए जो है कारोबार करने के लिए छोड़ते हैं। तो माशाल्लाह आप तो कारोबार भी कर रहे हैं, बाहर भी निकल रहे हैं, सारा कुछ कर रहे हैं, तो आप कैसा समझते हैं पाकिस्तान कैसा मुल्क है? सर जी माशाल्लाह अच्छा मुल्क है, लेकिन यहाँ के जो कानून है, जो वो सरकार मुलाजिम है वो सही नहीं है। अभी सर्जेंट है, पैसा लेता है, पैसे के बगैर उसका ज़िंदगी नहीं है। अभी अगर उसको देता है फिर परेशान है, अगर सरकार के अकाउंट में डालना है फिर भी परेशान है। अभी सर्जेंट से चालान ले जावे तो वो सरकार के अकाउंट में जाता है, अगर उसका पैसा देवे तो वो अपने बीबी पर छोड़। तो चालान तो आपको लाइसेंस पे मिलेगा, चालान तो आपको आपको शनाख्ती कार्ड पे मिलेगा। जब आपके पास गाड़ी के कागज़ नहीं होंगे, लाइसेंस नहीं होगा, शनाख्ती कार्ड नहीं होगा, तो चालान कैसे लगेगा आपको? मोबाइल गवर्नमेंट में कैसे पैसे? मोबाइल पे चालान देता है, मोबाइल लेता है, बंद करवाता है, बोलता है या वहाँ जमा करवाओ या मेरे को दे दो। अच्छा, ये एक नया तरीका इन्होंने बताया कि मोबाइल जमा करके बोलते हैं कि हम चालान आपको कर रहे हैं, फिर उसके बाद जो है आप मोबाइल लेके जाएं, मोबाइल जमा कराएं, उसके बाद जो है मोबाइल आप ले जाएं अगर आप चालान जमा करते हैं। तो चले मेरे भाई, और भी हम देखते हैं यहाँ पे और भी लोग हैं, उनसे भी हाल अहवाल करते हैं। लोगों का ये दरख्वास्त है सरकार से कि सर्जेंट लोगों को बता दे कि ट्रैक्टर माफिया वाले को तंग ना करे। अभी लोग कहता है कि हमारा घर में फातिया हुआ है, शादी हुआ है, डेयरी वाला कहता है मेरे बैंक सारा खराब हो चुके हैं, दूध कम हुआ है, अस्पताल वाला कहता है हमारा पेशेंट मर रहा है, हम लोग मजबूर है। अभी हम लोग जो काम कर रहे हैं आवाम का खिदमत कर रहा है। ये एक बात मेरे भाई ने बताई जो कि बड़ी पॉइंटेड बात है, ये बता रहे हैं कि अगर हम कहीं पे जाते हैं, किसी की मैयत होती है तो वहाँ पे भी हम जाते हैं, किसी की शादी में भी हम जाते हैं, हॉस्पिटल में भी हम लेके जाते हैं, पानी हम प्रोवाइड करते हैं, हालांकि ये काम जो है ये वासा का है, ये गवर्नमेंट का है, लेकिन गवर्नमेंट ये काम पूरा नहीं कर रही है, ये काम हम पूरा कर रहे हैं, उसके बावजूद हमें जो है ट्रैफिक वाले तंग करते हैं, तो ट्रैफिक वाले हमें तंग ना करें। तो ये इनकी बात भी अपनी जगह पे बजा है, जो काम सरकार का है वो सरकार नहीं कर रही है। हाँ, अगर ये पैसे लेके वो काम पूरा कर रहे हैं तो ये भी मैं समझता हूँ कि ये बड़ा काम कर रहे हैं। तो चले नाज़रीन, हम आपको और भी दिखाते हैं कि पानी के हवाले से और लोग क्या बात करते हैं। आवाम के ज़्यादा कहने पे, ज़्यादा इसरार पे हम यहाँ पे आए हैं और हम यहाँ पे मालूमात कर रहे हैं कि यहाँ पे प्राइवेट बोर चल रहे हैं लेकिन जो गवर्नमेंट के बोर हैं वो काम नहीं कर रहे हैं। तो इस वक्त भी हम एक गवर्नमेंट के बोर के पास ऊपर के इलाके से हम उतरे हैं, किसी ने बताया कि यहाँ पे आज जो सुबह लंबर ले जाते हूँ, रात को कभी पहुँच जाते हैं, कभी कल सुबह पहुँच जाते हैं, कहते 800 रुपया के यहाँ पे लाते, देखो 10 किलोमीटर नहीं है बर्मा हम लोग का गैस,
ये हम लोग घर के साथ 800 रुपया लाते हैं, ऊपर घरों वाले के 1500 रुपया लाते हैं। कितने अरसे से आपका पानी नहीं आ रहा? हम लोग का अरसे से नहीं तो 3-4 साल से मसला है। ये बर्मा निकला हुआ है, कोई वो नहीं है कि वो सिफारिश करे या चालू कराए। अच्छा अभी तक बंद है? बंद। वजह क्या? कोई आता ही नहीं इधर। ये लोग घर वाले बोलते हैं कि हम वोट किसको दिया आपने? वोट ये इमरान वाले का क्या नाम है, मुबीन? हाँ मुबीन को दिया है। मुबीन खिलजी को? हाँ। ये जो इधर खड़ा है वो दूसरा भी आया था, सुन में जगह घट कासम सूरी भी आया था। हम लोग इधर मीटिंग बना के दिया था उसको, वो बोलते बस जो वोट देने आया था, बोलते बस जो हम लोग कहा उसी दिन चालू करवाएंगे। और अभी तक उसको फिर मैंने देखा ही नहीं, सिर्फ वोट लेके चले गए, फिर देखा ही नहीं। 10 दफा वादे के आप क्यों नहीं जाते हैं उसके पास कोई 10 बंदों को लेके? नहीं वो हम लोग कैसे जाए, उधर जो हम लोग जाते हैं वो चौथा ही नहीं है, मिलता नहीं है हम लोग के पास, कैसे हम लोग जाए? ये वही लोग हैं जो पहले आपके पास आते थे और आपको बोलते थे कि वोट दे दें, वोट दे दें, वोट दे दें। रात दिन आता था सर, हम लोग चाय पार्टी बना के दिया हुआ है सबको, और फिर किसी को देखा ही नहीं हम लोग। या उधर जब जाते हैं वो लोग बोलते हैं सर नहीं, टेम नहीं, चुप जाते, चुप जाते। 3 साल हम लोग के ये बनने का जो चालू हुआ है, बोर हुआ पानी सारा कोयटे में, इसके जैसे पानी नहीं है तो चालू नहीं करवा रहे हम लोग। क्या ये मजदूर बंदा है, ये देखो खड़ा है मेरे सामने, इसको नौकरी, इसको पहले इसके साथ वादा किया कि मैं नौकरी दिला रहा हूँ आप लोग के घर में, मैं बर्मा लगाऊँ। अभी वो भी चले गया, नौकरी भी चले गया, बर्मा बंद पड़ा है। जी नाज़रीन, ये हमारे अवामी नुमाइंदे जो हैं जिनको हम सेलेक्ट करके ले आते हैं, जिनको हम वोट देते हैं, और हमारी अपनी मर्ज़ी के लोग होते हैं, और शुरू में वो हमें कहते हैं कि हमें वोट दें। वोट देने के बाद वो बंदा जब खुद यहाँ पे नहीं आता तो आप बताएं कि उस बंदे के साथ हम क्या करें। और ये बंदे जो है वो गायब हो जाते हैं, और पानी जो है पानी, वो पानी का तो कोई यहाँ पे नामो निशान नहीं है। आपको मैं खुद दिखा रहा हूँ कि बच्चे जो है, छोटे छोटे बच्चे बड़े बड़े गैलन और बड़े बड़े जो है वो केन पकड़ के जो है पानी भर रहे हैं। जिस रात को हम लोग का पानी का लंबर होते हैं उस रात को ये गली जो है, ये गली जो है औरतों से भरा होता है। सारा रात बेचारे बच्चे छोड़ के औरतें इधर बैठ जाते हैं कि टाइम मिलते हैं 1 बजे आते हैं, बोलते कभी बोलते 2 बजे आते हैं, सुबह तक ये इधर लेडीज बैठे होते हैं बेचारे। ये देखिए नाज़रीन, ये बोर लगा हुआ है, ये बता रहे हैं कि ये बोर लगाया है, लेकिन इस ये कितने साल से लगा है ये बोर? तकरीबन 5 साल हो गए। 5 साल हो गए। 5 साल हो गए। 5 साल हो गए। हाजी साहब, ये बोर किसने लगाया? पश्तूनख्वा ने, पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी ने लगाया। जी हाँ। और अभी जो है ये बोर वैसे किसके फंड से लगाया, किसके तसव्वुत से लगा, फंड किसने किया? मासूमा हयात के फंड से लगा था। मासूमा हयात के फंड से लगा था, जो हमारी पुरानी MPA थी, क्योंकि अभी तो पश्तूनख्वा की गवर्नमेंट नहीं है, लेकिन ये बोर अभी तक बंद पड़ा हुआ है। और ये PHE वालों ने लगाया बम? जी हाँ, इसी ने लगाया था, PHE वालों ने। अच्छा, तो PHE वाले क्यों, मतलब PHE वालों ने तो लगा लिया, उनका तो ये काम है ही नहीं। तो वासा वालों के उससे दिया था, अभी वो ले लोग वासा वालों को देंगे, तब उसके बाद ये स्टार्ट करेंगे। तकरीबन 5 साल से ऐसे ही पड़ा हुआ है। 5 साल से ये बोर ऐसे ऐसे लगा हुआ है, बिल्कुल इसको स्टार्ट नहीं कर रहे। इसमें हालांकि पानी है, सब कुछ है, ट्रांसफार्मर भी लगा हुआ है, और फिर भी उसके बगैर स्टार्ट ही नहीं करे उसको। सिर्फ स्टार्ट नहीं किया, स्टार्ट नहीं किया। अगर इसको स्टार्ट करे तो ना टैंकर की जरूरत पड़ेगी और ना लोग बचे जाएंगे खेनों से पानी भर के लाएंगे। अच्छा नाज़रीन, एक चीज़ की समझ मुझे नहीं आती है कि PHE वालों ने ये पंप लगा दिया, उसके बाद जो है ये अभी एंड ओवर कर रहे हैं, टेक ओवर इसको जो है वो वासा नहीं कर रही है, पता नहीं क्या वजह है, मुझे इस चीज़ की जो है वो बात का पता नहीं चलता। हालांकि ये PHE वालों का काम नहीं है, ये काम वासा वालों का है। वासा वालों को दे देते तो अपने तरीके से, अच्छे तरीके से इसको बना भी सकते थे, लगा भी सकते थे। अभी इन्होंने लगा तो दिया, बना तो दिया, बोर लग गया है, यहाँ पर सारा कुछ पानी भी आ रहा है, फिर उसके बावजूद 5 साल से यहाँ पर ये लोग जो है कह रहे पानी हमारे पास नहीं आ रहा, तो उसकी वजह हम हाजी साहब से जानते हैं। हाजी साहब, आप मुझे ये सर ये बोल रहा है बिल जमा करो, बिल जब पानी नहीं हो ये बिल क्या चीज़ में जमा करें? एक दिन में, 2 महीने में एक दिन आता है, एक दिन में तो बिल जमा नहीं होता है। अगर एक दिन में बिल जमा होता है तो हम अभी जमा कर लेंगे, जितने भी हम सारा जमा कर लेंगे। बिल तो देखें हाजी साहब, बिल तो हक बनता है, देखें तो पानी जब हो गए तो फिर हक बनता है। एक दिन पर बिल किसी ने जमा किया हुआ है? अच्छा, पानी नहीं आ रहा है आपके पास, बिल आ रहा है? हम लोगों को बोल रहा है बिल जमा करो, बिल हम लोग क्या चीज़ से जमा करें? जब पानी आवे फिर बिल जमा कर लेंगे। आपका कितना बिल आया है इस वक्त? इस वक्त कोई बिल नहीं आया हुआ है। अभी ये लोग बोल रहा है 300 हम लोग बेच रहा है महीने का, तुम लोग जमा करो। हम लोग बोल रहा है पानी दे दो तो हम लोग बिल जमा करें, तो जब पानी नहीं है बिल क्या चीज़ पर जमा करें? एक दिन पर तो बिल जमा नहीं होता है। अगर एक दिन पर बिल जमा होता है तो हम लोग एक दिन पर बिल जमा कर लेंगे, फिर महीने महीने में पानी नहीं आता है, सालों सालों में पानी नहीं आता है।
अच्छा ये भी बोल रहे हैं अजी साहब कि हमने जो है पानी हमें मिलेगा तो हम बिल जमा करेंगे, जब पानी नहीं होगा तो हम बिल कैसे जमा करेंगे। बात तो इनकी भी हक पे बन रही है क्योंकि ये भी ज़ईफ़ आदमी है और ये भी पानी के लिए जो है मजबूर है। पानी आपका कहाँ से आता है अभी? पानी अभी हम लोग को वो क्या नाम है, वो ऊपर वाला बर्मी से आता है, वो कभी आता है कभी नहीं आता है। महीने में हम बोल रहे हैं 10 दिन में एक दिन आता है, एक दिन भी अगर बिजली गया था तुम्हारा पानी नहीं है, जिसका आ गया था वो आ गया, जिसका नहीं आया था वो नहीं आया। और ये ट्यूबवेल वाला बोल रहा है हम लोगों का एक आदमी जो है वो भर्ती करे, मतलब ये चौकीदारी देवे, तनख्वाह देवे, फिर हम लोग स्टार्ट करें। ये अभी जो MD नए आए हैं, मुजीब साहब नाम है इनका, मुजीब कमरानी, ये तो बड़े अच्छे इंसान है। ये जो है ये बाकायदा जो है लोगों को इन्होंने बहुत सारे पंप भी स्टार्ट करके दिए, तो इसके पास आप लोग क्यों नहीं जाते? तो इसके पास हम लोग जब ये अब्दुल वली चौक में जब हम लोग जावे वो बोल रहा है पानी आप लोगों के लिए आ रहा है, हम लोग बंदोबस्त कर रहे हैं, नहीं तो आप हेड ऑफिस चले जाए, हेड ऑफिस में MD साहब बैठे हैं उनके पास चले। ये लोग बोल रहे हैं हम लोग ये हुआ है, अभी मसाला चल रहा है, हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। आप खुद क्यों नहीं जाते हेड ऑफिस? तो हेड ऑफिस में आप लोग कैसे जावे, कोई हमारे साथ जाता नहीं। अच्छा मतलब आप लोगों में इत्तेफाक भी नहीं है? एक आदमी भी हम लोगों के साथ नहीं जाना है भाई, इत्तेफाक तो हो गए या नहीं हो गए, एक को जब बोले बोल रहा है एक दिन में आता है पानी, 10 दिन में नहीं, हम लोग क्या किस जाए भाई, चलो जाओ यार। उधर जब बर्मा स्टार्ट है, बर्मा भी पानी भी आ रहा है, बोल रहा है पानी नहीं है भाई, बर्मा खराब। यार लोग इतने मजबूर हो चुके हैं कि मतलब बार बार जाके कोई भी हम लोग की बात नहीं सुना, इसीलिए लोग अभी मजबूर हो गए कि टैंकरों से पानी डलवा रहे, जिसके घर में बड़ी टैंकी है वो टैंकरों से डलवा रहे, जिसके घर में टैंकी नहीं है लाजमी हो बच्चे जो है ला रहे केनों से, बस इसी से हम लोग को गुजारा चल रहा है। चले ऊपर चलते हैं, ऊपर और भी इलाका है वहाँ पे भी देखते हैं। चले नाज़रीन ऊपर हम आपको और लेके जाते हैं। हमारे साथ एक बुजुर्ग खातून खड़ी है, उससे हम पूछते हैं कि वो क्या फरमाती हैं इस बारे में। अस्सलाम वालेकुम अजाणी, चंगा है तबीयत शादी सही शुक्र तबियत डॉक्टर। ये जो है ये बुजुर्ग खातून ये फरमा रही हैं कि पानी हमारे इलाके में नहीं है, सब्जी महंगी हो गई है, गोश्त हमें मिलता नहीं है, और इसी तरह से कौन सी चीज़ जो है वो सस्ती कर दी है इस गवर्नमेंट ने। नौजानी तदारा तू ऐसी उस दास्ताज पर इलाके की दो वो मसला से था वो बोरम वाली थी सरकार तो बोली सरकार सरकार ये फरमा रही हैं हमारी बुजुर्ग खातून, ये फरमा रही हैं कि हमारे पास हमने जिसको भी वोट दिए हैं उन्होंने हमारे लिए कोई काम नहीं किया और हम अगली मरतबा किसी को भी वोट नहीं देंगे। यहाँ पे बोर लगा हुआ है लेकिन हम फिर भी 900-950 रुपए का टैंकर लेके आते हैं, पानी डलवाते हैं घर में, और उस पर भी हमारे घर में झगड़ा होता है कि टैंकर 900 रुपए का आता है और आप जाया कर रहे हो। खैर हम यहाँ पे और भी लोगों से हाल अहवाल करते हैं, उनसे भी पूछते हैं। एक टैंकर वाला यहाँ पे आ रहा है, ये एज में थोड़ा सा कम लग रहा है, एज में कम लग रहा है, और इसने साथ में एक और भी बच्चा बिठाया हुआ है, तो आए हम उससे पूछते हैं कि इसकी एज क्या है। अस्सलाम वालेकुम, किधर भाग रहे हो मेरे भाई? समझ नहीं आता। कोई मसला नहीं है, मुझे आती है समझ में, आपको समझा दूंगा। कैसे हो? ठीक ठाक हो? नाम क्या है? अजी मोहम्मद है। अजी मोहम्मद कैसे हो आप? ठीक हो? ठीक है माशाल्लाह। अजी मोहम्मद क्या उम्र है आपकी, एज क्या है? 19 साल है। 19 साल है आपकी उम्र, तो नहीं लगती है 19 साल। मुझे ये बताएं कि आपके पास लाइसेंस है? नहीं लाइसेंस नहीं। शनाख्ती कार्ड है? नहीं अभी तक नहीं बना है। कब बनेगा? बनेगा इंशाल्लाह। गाड़ी के कागज हैं आपके पास टैंकर के? कहाँ है? इधर नहीं है, घर में। घर में? घर में, घर में क्या कर रहे हैं? कागज मतलब गाड़ी आप सड़क पे चला रहे हैं, टैंकर आप सड़क पे चला रहे हैं, कागज घर में क्यों? आपको समझ नहीं आता है भाई, हमारे भाई के पास है ना। आपको समझ नहीं आती आपके भाई के पास है? अच्छा मुझे ये बताएं कि आप टैंकर निकालते हैं, लोगों को पानी देते हैं, तो आपसे ट्रैफिक वाला नहीं पूछता कि आपके पास दिन में भी आप टैंकर निकाल जाते हैं? हम इधर ही खाली करते हैं, उधर नहीं जाते हैं गुमंडी चौक। तो ये आपने ये जब लाइसेंस नहीं है, लाइसेंस जब होता है तो उसके लिए जो है बाकायदा ट्रेनिंग होती है, गाड़ी सिखाने के लिए, टैंकर सिखाने के लिए, मोटरसाइकिल सिखाने के लिए, तो आपने ट्रेनिंग कहाँ से ली है? लाइसेंस फिर उसको मिलता है जो ट्रेंड होता है और बाकायदा जो उसका टेस्ट होता है, तो आपने कहाँ से गाड़ी सीखी है?
गाड़ी चलाना कहाँ से? दिल्ली से के मेरे भाई ने। सड़कों पे सही? तो अगर अब आप खुदा ना खास्ता गली में ट्रैक्टर चलाते हुए, मतलब आपका तो कोई उस्ताद भी नहीं है, अगर आप किसी के ऊपर खुदा ना खास्ता गाड़ी चढ़ा देते हैं तो उसका फिर क्या होगा? उस्ताद है भाई, हम खुद उस्ताद। आप खुद उस्ताद? हाँ। कितने पैसे कमा लेते हैं दिन में? पता नहीं हमको। दिन में पैसे भी नहीं पता आपको? कितने कमाते हैं? हमको पता कुछ। कितने कितने टैंकर पानी लेके जाते हैं आप दिन में? सात आठ। एक आप टैंकर वाले जहाँ से आप पानी भरते हैं उनको कितने पैसे देते हैं? 450 और आप टैंकर कितने में बेचते हैं? 800-850 मतलब ये समझ लें कि आप दिन में तकरीबन कोई 4,000 रुपए 4,500-5,000 रुपए कमा लो। नहीं, 2,000-3,000 ऐसा। पढ़े स्कूल पढ़े आप? थोड़ा सही। कितना पढ़े? दो तीन जमात पढ़े। ठीक है मेरे भाई, बहुत बहुत शुक्रिया। जी नाज़रीन, आपने देखा मेरे भाई बहुत ये फरमा रहे थे कि मेरे पास ना लाइसेंस है, ना जो है मेरे पास शनाख्ती कार्ड है, ना मेरे पास कुछ भी नहीं है, बस मैं वैसे गाड़ी चला रहा हूँ और मैं शहर में नहीं चलाता हूँ। अभी इसके बाद आप इस बच्चे को ट्रेन करेंगे? हाँ, अभी इसके बाद ने आपने इस बच्चे को ट्रेन करना है? क्या हाल है बेटा, क्या हाल है? आपको आता है चलाना ट्रैक्टर? टैंकर चला सकते हो? चले मेरे भाई जो है, इनको थोड़ा गुस्सा भी आ रहा है मुझे पता है, ऐसा ना हो कि मेरे कैमरामैन को जो है वो भाई साइड में हो जाए, ऐसा ना हो कि आपको नीचे दे दे, क्योंकि जब हकीकत सामने आती है तो बंदे को गुस्सा भी आता है। जी नाज़रीन, इस वक्त हम बैठे हुए हैं एम डी वासा के पास, मुजीब रहमान कम्बरानी साहब हैं जो कि बहुत एक अच्छे ऑफिसर हैं, और इन्होंने इनके आने से वासा को जो है बड़ी पजीराई भी मिली है, और इन्होंने पानी के मद में जो कि वासा में पानी के बिल्स आते हैं और पहले बिल लोग जमा नहीं करते थे, इन्होंने काफ़ी ज़्यादा जो है वो लोगों से बिल भी जमा करवाए गए हैं। उसकी वजह यह है कि ये इस वजह से लोग बिल जमा कराना शुरू किया है लोगों ने कि उनको पानी मिल रहा है, अगर पानी नहीं मिलता तो शायद वो बिल भी ना जमा करते। और इसी तरह से उनका कहना ये भी था आवाम का, आपने खुद भी सुना कि आवाम ये कह रही थी कि पानी के बिल जो है वो हमारे पास आते हैं 300-300 के मद में, पहले 125 रुपये थे, अभी 300 के मद में हमारे पास बिल आ रहे हैं। तो ये भी हम मुजीब साहब से पूछेंगे कि बिल क्यों ज़्यादा कर दिए गए, और पानी काफ़ी इलाकों में हमने देखा कि वहाँ पर पानी अवेलेबल भी नहीं था, उसके बारे में भी मालूमात करते हैं। जुलाई का मौसम है, जुलाई में वैसे भी पानी की जो नीचे डेप्थ है वो कम हो जाती है, इस वजह से पानी नहीं निकलता, तो ये भी मालूमात करेंगे, क्योंकि ये कुछ चीज़ें टेक्निकल हैं, उस पर हमें पता नहीं है, हमसे ज़्यादा जो है मुजीब साहब इस चीज़ को जानते होंगे क्योंकि वो अभी इस डिपार्टमेंट के हेड हैं। तो हम मुजीब साहब से इस बारे में हाल अहवाल करते हैं। सबसे पहले मुजीब साहब, आपको वेलकम करते हैं हम रोज टेलीविजन पे। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू। मुझे साहब आप ये बताएं मुझे कि पानी का यहाँ पे हमें लोगों ने थोड़ा सा ये बताया कि पानी का थोड़ा इशू इस मरतबा जुलाई में पहले से कुछ ज़्यादा बेहतर हुआ है, पहले जुलाई में जो है पानी बिल्कुल नहीं हुआ करता था, जुलाई जून में इसमें पानी नहीं हुआ करता था, अब थोड़ा सा कदरे बेहतर है, क्योंकि जहाँ तक 5 करोड़ गैलन क्वेटा को चाहिए होते हैं डेली बेसिस पे, तो आप तकरीबन 3 करोड़ तक पानी ले आए हैं और 3 करोड़ गैलन अभी क्वेटा में लोगों को आवाम को मिल रहा है, तो ये आप मुझे बताएंगे कि पहले भी आपसे पहले आने वाले ऑफिसर्स और उन्होंने भी इस पे काम किया वासा में, उन्होंने भी काफ़ी अपनी जिदोजहद की, मैं ये नहीं कहता हूँ कि किसी ने अच्छा किया किसी ने बुरा किया, लेकिन आपके आने से थोड़ी बहुत बेहतरी आई है, उसकी वजह पूछ सकता हूँ? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक तो यकीनन जो पानी की सूरत हाल है कि पिछले हमारे सूबे में और बिलखसूस क्वेटा में एक ड्रॉट सीज़न चल रहा है 5-6 सालों से, तो जो वाटर लेवल है वो हर साल 1-3 मीटर नीचे जा रहा है। जो ट्यूबवेल्स हमारे लेट से 600 फुट पे लगे थे, 700 फुट पे लगे थे, अभी हम जो है ना डीप 1,000-1,200 तक हम जाते हैं। और इसके अलावा एक जो कुदरती अमर था इसमें, दूसरा ये था कि वाटर मैनेजमेंट के इश्यूज़ थे, तो जब मैंने टेक ओवर किया तो सबसे पहले हमने जो फोकस किया कि हम वाटर मैनेजमेंट को किस तरह बेहतर कर सकते हैं टू द मैक्सिमम बेनिफिट ऑफ कंज्यूमर, उसमें इमीडिएटली एक तो हमने पूरे क्वेटा में मैंने फ्रेश सर्वे करवाया,
जो वासा का जितना भी अमला था, हमारे जो SDOs थे, सुपरवाइजर्स थे, सबको मैंने इंगेज किया। जो हमारा रेवेन्यू का अमला था उनको भी मैंने इंगेज किया। हमने लूप होल्स आइडेंटिफाई किए कि ये पानी कुछ एरियाज में कुछ बेहतर है, कुछ एरियाज में नहीं मिल रहा। फिर हमने उन लूप होल्स को आइडेंटिफाई करके हमने उनको एड्रेस करने की कोशिश की। जो वाटर शेड्यूल थे हमने उनको रिवाइज़ किया, वाटर मैनेजमेंट हमने बेहतर की। और सबसे बढ़कर फिर मैंने यहाँ पे अपने जितने भी डिविजनल ऑफिसर्स हैं, सब डिविजनल ऑफिसर्स जो SDO के दफातर हैं, XCM के दफातर हैं, और बजाते ख़ुद मैंने कंप्लेंट्स पर मैं डायरेक्ट सुनना मैंने शुरू कर दिया। तो डायरेक्ट फीडबैक से मुझे जो इश्यूज़ का पता ज़्यादा बेहतर अंदाज में पता चलना शुरू हुआ। तो जो ही मुझे कंप्लेंट आती थी और फ़ौरन उस पर हम अमल करते थे, तो इस वजह से काफ़ी बेहतरी आ गई। अब पिछले साल इसी सीज़न में काफ़ी सारे हड़तालें होती थी आवाम की तरफ से, रोड ब्लॉक्स भी होते थे, दफ्तर का भी गिराव हो जाता था। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इस दफ़ा जो है ना, जो थोड़ी बहुत हमने मेहनत की उसका समर ये हो कि कम से कम ये एक रिलीफ लोगों को मिला। कोई सिंगल वाकया भी इस तरह का नहीं हुआ कि लोग आए हों और उन्होंने जो है टायर जला दिए हों, सड़कों पे निकल आए हों, इस तरह का वाकया इस मरतबा जुलाई में नहीं हुआ? नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह अब तक तो नहीं हुआ। बीच में सिर्फ कुछ केस्को के वाजिबात का इशूज़ थे, वो भी अल्हम्दुलिल्लाह फिर केस्को अथॉरिटीज़ का शुक्रिया कि उन्होंने हमारी रिक्वेस्ट मान ली, हमारी बिजली रिस्टोर कर दी। बाकी पब्लिक की तरफ से सच कोई मेजर प्रोटेस्ट नहीं है, बाकी इंडिविजुअल कंप्लेंट्स वक्तन फवक्तन आते रहते हैं। सर मुझे ये बताएं, सबसे बड़ा इशू तो ये भी होता है कि अक्सर औकात जो है हमने देखा है कि केस्को वाले जो हैं वो बाकायदा जो है वो ट्रांसफार्मर की केबल काट के चले जाते हैं, और ये भी देखा गया है, ये भी लोगों से सुना गया है कि बिल जमा नहीं होते जो अपने वासा के जो ट्यूब वेल्स लगे हुए हैं उनके बिल जमा नहीं होते। तो क्या अवाम इस वक्त अवाम को इतना शऊर आ गया, वो बिल जमा करा रहे हैं और 300 के मद में पहले 125 रुपए का, इसका भी थोड़ा सा पूछूंगा कि 125 रुपए थे पहले और अभी 300 रुपए हो गए, उसकी भी वजह बता दें। और ये बताएं कि अभी क्या रेशो है, अभी अवाम जो है वो बिल जमा करा रही है? जी पहले क्योंकि मैं आपको बताता चलूँ कि 125 रुपए महीने के बिल्कुल एक किस्म के नॉमिनल चार्जेस थे। अब जो पानी की सूरत हाल दिन ब दिन जो हमारे सामने आ रही है, जो वाटर स्कार्सिटी के इश्यूज आने शुरू हो गए हैं, ये हमारे जो रेट्स फिक्स थे 125 रुपए, ये 20 साल पहले फिक्स थे, और 20 साल से रिवाइज ही नहीं हुए थे। एक तो वजह ये थी कि हमने रेट्स रिवाइज किए क्योंकि अखराजात अथॉरिटी के बढ़ रहे थे, और दूसरा मेन वजह ये थी कि जब आप किसी चीज़ को डी वैल्यू करते हैं आप, तो उसकी नाकदरी भी होती है। इवन 125 रुपए भी लोग अदा नहीं कर रहे थे जिनको पानी बिला तातुल उनको पानी मुहैया हो रहा था। तो एक तो वजह ये थी कि 20 साल से हमारे रेट रिवाइज नहीं हुए थे, दूसरा ये था कि पानी की कदर लोगों में एहसास बनाना है कि ये बहुत ही कीमती कम्योडिटी है, इसका जो है ना वो करें, ये एक बहुत बड़ी वजह थी वाटर रेट्स के रिवीजन के लिए। दूसरा क्वेश्चन ये आपका क्या? हाँ, मैंने पूछा कि अब लोग बिल जमा करा रहे हैं, जैसे पहले बिल जो है वो कम जमा होते थे, 125 रुपए थे लेकिन बहुत कम लोग, रेशो बहुत कम था बिल जमा कराने का। उसकी बुनियादी वजह ये, एक तो हमने बेहतर की वाटर मैनेजमेंट को बेहतर की कि लोगों को बाज़ इलाकों में पानी मुहैया नहीं होता था, वो तो उनका गुस्से के मारे, और उनका गुस्सा भी ठीक था कि पानी नहीं आ रहा और बिल जो है ना वासा की तरफ से जा रही थी। तो एक तो ये है कि पानी की उनको फ्राहमी हमने यकीनी बनाई है, और दूसरा ये है कि हमने जो हमारे स्पेशल मैजिस्ट्रेट हैं और फिर जो हमारे रेवेन्यू की जो टीम है वो माशाल्लाह से बहुत एक्टिव है, और डेली बेसिस पे हम डिस्कनेक्शंस कर रहे हैं जो डिफॉल्टर्स हैं, मेजर डिफॉल्टर्स हैं, हम डिस्कनेक्शंस भी कर रहे हैं, हम जो है ना पेनल्टीज़ भी इम्पोज कर रहे हैं। तो उसकी वजह से, ये तो तीन फैक्टर्स की वजह से अब लोगों में जो वो बिल जो है ना पे कर रहे हैं, शऊर आना शुरू हो गया। अच्छा सर, एक और क्वेश्चन जो कि बहुत इम्पॉर्टेंट और अहम क्वेश्चन मैं इस वजह से समझता हूँ क्योंकि ये जिंदगियों का मसला है, ये सिर्फ मेरी और आपकी नहीं बल्कि पूरे बलूचिस्तान की ज़िंदगी का मसला है। ये जो प्राइवेट बोर्स लगाए हुए हैं जो मुख्तलिफ आमदन दनाते लोगों को देख रहे हैं, टैंकर जो है वो बिल्कुल सड़कों के बीच में होते हैं और बड़ी गाड़ियां वैसे भी मना होती हैं, ममनू होती हैं, लेकिन मजबूरन ट्रैफिक वाले भी उनको कुछ नहीं कहते हैं क्योंकि वो लोगों के घर पे पानी पहुंचाते हैं। प्राइवेट बोर लगाए हुए हैं उसमें भी लोगों का ये कहना था, हम बाहर से जो है कुछ कमेंट्स लेके आए, लोगों ने ये कहा है कि वासा वाले जो यहाँ के कुछ जो सुपरवाइज़र या इस तरह के कुछ लोग हैं वालमैन, वो बाकायदा जो है वो प्राइवेट बोर्स वालों के साथ मिले हुए हैं और वो बाकायदा जो है इस चीज़ पे काम कर रहे हैं कि अगर वो बोर ख़राब होगा, अभी तो आप ठीक कर रहे हैं, बहुत जल्द जल्द ठीक कर रहे हैं, लेकिन जब ख़राब होता है तो ये कहते हैं कि ये 3-4 दिन जब ख़राब होते हैं तो बोर वाले के मज़े हो जाते हैं जो प्राइवेट बोर लगाए हुए हैं। हालाँकि कानूनन जो है प्राइवेट बोर लगाना मेरे ख्याल से एक बहुत बड़ा जुर्म है।
जी हम इस चीज़ को भी अभी रेगुलेट कर रहे हैं। एक तो ये है कि जितने भी प्राइवेट बोर्स हैं जो इलीगल लग रहे हैं उस पर सबसे ज़्यादा इस वक्त वासा जो है ना वो एक्टिव है। अभी मैं आपको बताता चलूं कि हमने तकरीबन मैंने अपने टेन्योर में 200 से ज़्यादा हमने बल्कि ट्यूबवेल जो है ना वो गैर कानूनी हमने बंद कर दी और नाकारा कर दी है। डिस्कनेक्ट करवाया आपने? बंद कर दी और नाकारा कर दी है 201 से ज्यादा। मतलब उसके अंदर आप लोगों ने गच वगैरह मट्टी डाल के उसको क्लोज कर दिया जिनके पास प्रॉपर एनओसी। तो दूसरा हम डेली बेसिस पे हम चेक रख रहे हैं कि कोई इलीगल ट्यूबवेल ना लगे। अच्छा, उससे पहले जो ट्यूबवेल लगे हैं जो कमर्शियल बेसिस पे चल रहे हैं, जो एक आम तासुर है कि जी जब कोई ट्यूबवेल वासा का या गवर्नमेंट का ख़राब होता है तो फिर टैंकर माफिया की चांदनी होती है, एक तो किसी हद तक तो ये बात ठीक है। लेकिन देखें ना, अभी क्वेटा की जो डिमांड है 50 मिलियन गैलन्स पर डे की है और सतवासा अपने सिस्टम से 29 मिलियन गैलन्स पर डे मुहैया कर रहा है। जो डिमांड और सप्लाई का जो गैप है उस गैप को फिल करने के लिए जारी बात है तो फिर कमर्शियल साइड पे जो प्राइवेट टैंकर्स हैं या जो वो हैं वो उस गैप को फिल करने के लिए भी जो है वो चलते हैं। तो बाकी ये है कि अभी गवर्नमेंट की तरफ से फॉर द फर्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री ऑफ बलोचिस्तान प्रोविंशियल कैबिनेट ने जो बोर्स हैं उनके ऊपर भी टैरिफ इम्पोज कर दिया है। उसमें कैटेगरीज जैसे गवर्नमेंट बोर्स हैं, एग्रीकल्चर बोर है, कमर्शियल है, सर्विस स्टेशन बोर्स हैं, प्लाजा बोर्स हैं, उनको लूपहोल में लाने के लिए, रेवेन्यू जनरेट करने के लिए और उनको डिस्करेज करने के लिए। क्योंकि पहले यार जिसका दिल करता था जहाँ पर वो बोर जो है ना लगाता था, अब उसको डिस्करेज करने के लिए गवर्नमेंट ने बाकायदा टैरिफ इम्पोज कर दिया। तो इंशाल्लाह अभी हमने वो सर्विस स्टार्ट कर लिया है, इनकी रजिस्ट्रेशन ने स्टार्ट कर ली है, तो उससे अभी इंशाल्लाह काफ़ी हद तक कमी आ जाएगी कि लोग इस तरह बोर नहीं लगा पाएंगे। चलें, माशाल्लाह बहुत अच्छी बात है। सर, मैं आपसे आखिरी क्वेश्चन ये करना चाहूँगा कि और आपसे एक पैगाम भी लेना चाहूँगा कि इस वक्त जो भी आपको देख रहे हैं उनको आप क्या पैगाम देना चाहेंगे पानी के हवाले से। और मेरा क्वेश्चन आखिरी आपसे ये है, ये जो प्राइवेट बोर मतलब मुख्तलिफ डिपार्टमेंट ने बोर लगाए हुए हैं जो कि बहुत सारे बोर अभी भी नाकारा हैं, काम नहीं कर रहे हैं, मुख्तलिफ डिपार्टमेंट ने लगा दिए, उनको पता नहीं चला, उनको पता था नहीं, या उन्होंने जो अपनी तरफ से जो एक्टिविटीज़ करनी थी उन्होंने कर दिया लेकिन वो अभी टेक्निकली काम नहीं कर रहे हैं उस तरीके से, उन्होंने जो है उस बोर को डिज़ाइन नहीं किया जिस तरीके से डिज़ाइन होना चाहिए था उसको, और वो अभी बोर जो है वो अगर एक हफ़्ता या डेढ़ हफ्ता चलता है उसके बाद वो क्लोज हो जाता है, इसके बारे में आप क्या कहना चाहते हैं सर? ये एक बहुत बड़ा एक अलमिया है। अभी हमने गवर्नमेंट के साथ ये मामला टेकअप किया हुआ है। अब वासा एक्ट के तहत क्वेटा डिस्ट्रिक्ट में वाटर रिलेटेड, चाहे अंडरग्राउंड हो चाहे सरफेस वाटर हो, उसमें जो लाइसेंसिंग है और जो कंट्रोल है वो बेसिकली वासा के पास है कानून के मुताबिक। लेकिन यहाँ पे अलमिया ये है कि मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स बोर लगा रहे हैं। अब जब 7-8 डिपार्टमेंट्स बोर लगा रहे हों और आपस में इनकी कोऑर्डिनेशन ना हो तो उसमें मसले ये होते हैं कि एक तो क्योंकि इस वक्त सबसे ज़्यादा डाटा हमारे पास है, हम पानी के मामलों को देख रहे हैं क्वेटा में, हमें पता है कि हमारे वाटर स्ट्रेस एरिया कहाँ पे है, कहाँ पे वाटर की अवेलेबिलिटी है अंडरग्राउंड, कहाँ पे बोर फीजेबल है कहाँ पे नहीं है। तो ये इश्यूज़ हमने बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के फोरम पर भी और प्रोविंशियल कैबिनेट में भी हमने ये डिस्कस किए हैं और CM साहब ने बड़ा अप्रिशिएट किया है इसको, और अभी हम एक पॉलिसी बना रहे हैं इस हवाले से कि जब एक इदारे की रिस्पॉन्सिबिलिटी हो एक मुनज़िम तरीके से, एक टेक्निकल अंदाज में, एक प्रोफेशनल अंदाज में बोर्स की इंस्टॉलेशन हो ताकि आगे प्रॉब्लम ना आए। दूसरा जो मैं आपके तवसुत से पब्लिक को ये पैगाम देना चाहूँगा कि पानी एक बहुत कीमती, एक बहुत ही प्रेशियस एक कमोडिटी है, हमें बड़े बेदर्दी से इस ये जो अहम जो वसायल है हमारे पास, हमें अहम कमोडिटी है, उसको बेदर्दी से हम इसको जो है ना उसका ज़ाया कर रहे हैं। तो मेरी तमाम आवाम से गुजारिश है कि पानी का बेजा बेदरग इस्तेमाल ना करें। दूसरा ये है कि वासा के साथ ताउन करें, उनकी बिलात की जो अदायगी है उनकी बरवक्त अदायगी करें ताकि हम अपने सार्फीन को और लोगों को जो है ना बेहतर से बेहतर सर्विस हम उनको मुहैया कर सकें। जी बहुत बहुत शुक्रिया। मुजीब साहब थे हमारे साथ, MD वासा। उनका एक पैगाम मैं भी आपको बल्कि एक पैगाम देना चाहूँगा, पानी ज़िंदगी है और ज़िंदगी को महफूज रखें, उसको ज़ाया ना करें।